नेहा, माय सन अनय यूज्ड टू फ्रीक्वेंटली फॉल सिक। उससे काफ़ी कोल्ड एंड कफ रहता था, हम बहुत डॉक्टर्स विजिट करते थे, उसने बहुत एंटीबायोटिक्स ली है, नेबुलाइज करवाया, लेकिन इतना फ़र्क नहीं पड़ा है उससे। एंड देन आई केम अक्रॉस तत्ववेदा, जहाँ हमने आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट ली। अब वो रेगुलरली स्कूल जा पाता है एंड आई हैव सीन अ सिग्निफिकेंट इम्प्रूवमेंट इन हिज इम्यूनिटी। तो मैं आप लोगों को कहना चाहूँगी कि आप लोग आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट पे ज़्यादा फोकस करिए, ट्रस्ट करिए, ताकि आप खुद लॉन्ग टर्म रिजल्ट्स देख पाएंगे, आपकी इम्यूनिटी। थैंक यू सो मच।